मेबलीन का फिट मी फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ मैं फाउंडेशन को डैप डैप करके मेरे पूरे फेस पे अपलाई कर लूँगी देन एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं उसको अच्छे से ब्लेंड करूँगी मैं फाउंडेशन को ही एज़ा कंसिलर अपने अंडर आई पे अपलाई कर रही हूँ और उसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ नेक्स्ट मैं मेबलीन का सूपर फ्रेड «कॉमपैक्ट की हेल्प से अपने अंडर आई को सेट कर रही हूँ ताकि कोई क्रीज ना हो नेक्स्ट एज़ा आई शाडव मैं यहां पर मेबलीन का एरिस प्लस ओलिवी या का करीमी मैट लिप्स्टिक यूज कर रहूँ क्योंकि Maybelline का कोई आई शाड़ो पैलेट मेरे पास नहीं है और मैं इसको फिंगर टिप की हल्प से अपने आई लिट पे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं नेक्स्ट मैं लाइनर ड्रॉ करूंगी और उसके लिए मैं यहाँ पे यूज कर रही हूं Maybelline का जेल लाइनर इंदी शेड़ ब्लैक मुझे ये लाइनर बहुत ज़्यादा पसंद है ये एक क्लासी मैट फिनिश लूग देता है साथ में ये लॉंग लास्टिंग भी है ये लाइनर बहुत ही अमेजिंग है मेरा आई मेकब फिनिश हो गया अब मैं उसी लाइनर की हेल्प से अपने आईब्रो को सेट कर रही हूं देन मैं एक स्पूली की हेल्प से अपने ब्रोज को कोम कर रही हूं ताकि जितने भी एक्स्टा प्रोड़क्स है वो निकल जाए देन मैं एज़ा ब्लस वही ऐलिस प्लस ओलिविया का क्रीमी लिप्स्टिक यूज कर रही हूं उसको मैं अपने finger tip की help से अच्छे से apply करूंगी और blend करूंगी Then मैं lipstick apply करूंगी और उसके लिए मैं यहाँ पे use कर रही हूँ Maybelline का color sensational creamy matte lipstick indie shade of cosmopolitan red यह shade मुझे बहुत ही जादा प्यारा लगता है तो इसलिए मैं इसको daily wear में भी use करती हूँ Next मैं अपने eyelashes को curl कर रही हूँ Then mascara apply करूंगी और उसके लिए मैं यहाँ पे use कर रही हूँ Maybelline का hyper curl mascara यह एक waterproof mascara है जो मुझे बहुत ही जादा पसंद है So this is the final look So यह था मेरा भाइदू स्पेशाल मेकप ट्यूटोरियल I hope यह वीडियो आप लोग के लिए helpful रहा होगा अगर यह वीडियो आपको जरस भी पसंद रहा हो तो like and comment करना मत भूलना Friends and family के शेयर भी कर देना Also मेरे चानल पर अगर नया हो तो subscribe कर देना Bell बटन को click भी कर देना ताकि मेरी अगली वीडियो की अपडेट सबको मिलते रहे I will see my next वीडियो Till then, tata bye bye, love you all